मुंबईतील बहुतेक जुन्या इमारती आता जीर्ण झालेल्या भिंतींनी वेढल्या आहेत या जीर्ण भिंती ही केवळ एकच समस्या या जुन्या इमारतींमध्ये आहे का तर उत्तर आहे नाही वर्षानुवर्षे सोसायटीला मिळणारे अल्प देखभाल शुल्क त्यात समिती सदस्यांमधील मतभेद आणि अपुऱ्या निधीमुळे दुर्लक्षित होणारी इमारतीची डागडुजी तुटलेल्या लीक झालेल्या आणि भिंतींवर गळणाऱ्या पाईपलाईन किंवा बंद पडलेले उद्वाहक असे एक ना अनेक समस्यांनी या इमारती आज वेढल्या आहेत धारावी देखील याला अपवाद नाही बर का मात्र धारावीतील या जुन्या इमारतींचा या पुनर्विकास प्रकल्पात अद्याप समावेश झालेला नाही यामुळेच आधीच व्यवस्थापन शुल्कासाठी झगडणाऱ्या या, या इमारतींनाही आता पुनर्वसन प्रकल्पाची ओढ लागली आहे ती नेमकी कशी जानून घी हुआ आज वीडियो तुम मेरा नाम नित्यानंदन आरमोगम नाडार मैं धारावी बालाजी नगर कामराज कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी का सेक्रेटरी हूँ यह बिल्डिंग 2006 में कंस्ट्रक्शन हुआ था तो वो हिसाब से हम लोग क्या सोच रहे कि जैसे हमारे मीटिंग से हम लोग ने बात किए कि नॉर्मल जो स्लम पीपल जिसके रूम एवरेज में 50 टू तो 100 या हंड्रेड एंड फिफ्टी स्क्वायर फीट है गवर्नमेंट उनको अभी 350 स्क्वायर फीट दे रहा है तो हम जो भी रेडोल बिल्डिंग पे रहते स्क्वायर टू ट्वेंटी रहते हमको एटलीस्ट फाइव हंड्रेड स्क्वायर फीट तक हमारे रिक्वायरमेंट्स है अगर ये रिक्वायरमेंट्स अगर गवर्नमेंट या धारावी प्रोजेक्ट वाले लोग पूरी करेंगे तो हम उनके साथ खुशी खुशी से हम सपोर्ट करेंगे आशियातील सर्वात मोठी झोपड़ धारावी ही आता सर्वात प्रगत शहर झाली आहे धारावी पुनर्विकास प्रकल्प अंतर्गतच येणाऱ्या सर्व पुनर्वसन इमारती या सर्व सुविधांनी सज्ज असणार आहेत या प्रकल्पांतर्गत पात्र रहिवाशांना धारावीतच साडेतीनशे चौरस फुटांचं घर मिळेल हेच पाहता नियमावलीनुसार एकोणीस वर्षांपूर्वी उभारण्यात आलेल्या इमारतीत दोनशे चौरस फुटात राहणाऱ्या धारावीकरांनाही आता पुनर्विकास प्रकल्पाची आस लागली आहे कारण या इमारतींना देखभाल आणि व्यवस्थापन शुल्कासाठी मोठा संघर्ष करावा लागत आहे लगभग साल होणे केले यहाँ के रहवासी जो पहले स्टार्टिंग से रीडेवलपमेंट के लिए राजी कर कर एस आर स्कीम पे हम लोग गए थे बिल्डर के साथ में हम लोग ने एग्रीमेंट किया फिर हमें रीडेवलप ओके के बिल्डिंग मिला हमें अभी बीस साल हो गया तो हम लोग ये बिल्डिंग बीस साल होने के बाद कंडीशन इतना वर्स हो गया कि हमको डेली डेली कुछ ना कुछ मेंटेनेंस प्रॉब्लम आ ही रहा है लिफ्ट प्रॉब्लम आ रहा है ड्रेनेज प्रॉब्लम आ रहा है फ्रेश वाटर सप्लाई प्रॉब्लम आ रहा है एंड मेन तो जब भी जो भी एंट्रेंस है बिल्डिंग के एंट्रेंस पे आने के रास्ते में हर हर दिन कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम से निकल रहा है तो हम लोग अभी क्या चाह रहे कि अगर हमारे ये बिल्डिंग जो कंस्ट्रक्शन होके 20 साल के बाद इतना बेकार है और 10 साल के बाद तो और बहुत खराब हो जाएगा एंड मैक्सिमम हमारे एक्सपीरियंस से ऐसा लग रहा है कि थर्टी ईयर्स के ऊपर यहाँ के जो रिकंस्ट्रक्शन बिल्डिंग नहीं चलने वाला है थर्टी ईयर्स के ऊपर इसका गारंटी भी नहीं है हर रूम्स पे इंटरनल प्रॉब्लम्स है ड्रेनेज प्रॉब्लम है बाथरूम से एक रूम एक फ्लोर से दूसरे फ्लोर में हर बार लीकेज चालू है धारावी पुनर्विकासमारती मेंटेनंस ना होना है धारावी पुनर्वसन प्रकल्पात उभारण्यात आलेल्या प्रत्येक पुनर्वसन इमारतीची देखभाल पुढील दहा वर्ष ही एस पी व्ही असणाऱ्या प्रश्न पडेल की दहा वर्षांनंतर आमच्या इमारतीचा मेंटेनन्स नेमकं कोण करणार माझं नाव शैला येय्या आहे मी कामराज सोसायटीमध्ये राहते आणि हे आमची नाईन्टी फीट रोडच्या माध्यमामधून ही बिल्डिंग येते कामराज सोसायटी आहे आणि आमच्या बिल्डिंग मध्ये मध्ये द्यायची आहे पण दहा वर्ष करणार तर ऐका निविदेच्या अटीनुसार पुढील काळातील म्हणजेच दहा वर्षांनंतर या देखभाल खर्चासाठी प्रत्येक पुनर्वसन इमारतीत दहा टक्के व्यापारी जागा राखून ठेवण्यात आली आहे या व्यावसायिक जागांमधून येणारा निधी हा इमारतीच्या देखभाल दुरुस्तीसाठी वापरता येईल आज धारावीत जुन्या इमारतीतील रहिवासी जीर्ण भिंती दुरावस्था आणि न चालणारे उद्वाहक आणि अपुऱ्या अग्निसुरक्षा यंत्रणांबद्दल वारंवार तक्रार करतात मर्यादित निधीमुळे आता या इमारतींसमोर इमारतींच्या देखभालीचे आव्हान निर्माण झाले आहे झोपड्यातून ते वर्षांपूर्वी इमारती स्थलांतरित झालेल्या या अल्प उत्पन्न गटातील कुटुंबांना आज असणार तीनशे रुपये हे देखभाल शुल्क देखील आर्थिक बोजासारखे वाटते तरी देखील यातून मार्ग काढत अनेक सोसायट्यांनी स्वतःचे आदर्श मॉडेल देखील उभारले आहे मैं रवि सुब्रमण्यम और हम धारावी के ही रहने वाले हैं सिंस बर्थ हम यहीं पर यही जगह पे बसे हुए हैं पहले तो झोपड़पट्टी था किसी तरह हम लोग ने कोशिश करके ये बिल्डिंग बना चु बना दिए हैं और 2007 से हम ये बिल्डिंग में रह रहे हैं और जो बेसिक अम्यूनिटीज है वो सबका मेंटेनेंस करना और लोगों को कुछ ट्रांसफ़र हो गया या कुछ हो गया वो सब में हम लोग ध्यान देते हैं मेन तो फाइनेंस यस yes, फाइनेंस लोगों को अवेयर करके मेंटेनेंस निकालना बहुत मुश्किल है इधर 150 फिफ्टी फ्लैट्स है हंड्रेड एंड फ्लैट्स में हम लोग शुरुआत में फाइव हंड्रेड का मेंटेनेंस रखा था आ, लेकिन बाकी लोगों का कहना था कि नहीं नहीं वो हंड्रेड एंड में काम हो जाएगा तो उसके हिसाब से हंड्रेड अभी भी चल रहा है देखो ये तो समय का जरूरत है कि धारावी को सुधारना है जैसा आम आदमी ये भाई आम आदमी वो ये सब मिलके खड़ा किया नॉट इवन सिंगल वी टेकन एनी हेल्प फ्रॉम पॉलिटिशियंस नॉट इवन फ्रॉम कॉर्पोरेटर किसी भी तरह नहीं किया खड़ा कर दिया आप लोगों ने क्या किया क्यों नहीं किया यू हैव अ पावर क्यों नहीं किया इसका पीछे का मकसद क्या था अब अभी समझो डीआरपी जो गवर्नमेंट के हिसाब से आ रहा है इट इज गुड धारावी डेवलप होने दो आज से पचास साल पहले दलदल वाला धारावी था आज चल फिर रहे हैं डिपेंड आओ हो, कैसा रिस्पॉन्स देते उसके ऊपर डिपेंड है हर कोई उनके साथ जाएंगे खरतर धारावी पुनर्विकास प्रकल्प हा केवळ एक नगर विकास किंवा गृहनिर्माण प्रकल्प नसून धारावीकरांचा जीवनस्तर उंचवणार एक मिशन आहे या प्रकल्पातून मिळणारे लाभ आणि नवधारावीची निर्मिती यामुळेच इमारतीत राहणाऱ्या नागरिकांनाही आपल्या काही किरकोळ मागण्यांसह या पुनर्विकासात सामील करून घ्यावे अशी मागणी आहे एंड अभी इसको हम लोग कुछ भी रीड रीडेवलपमेंट करने जा, जाएंगे तो इसके लिए हमारे बहुत और प्रॉब्लम्स ही खड़ा होने वाला है तो हम लोग यही सोच रहे हैं कि अगर धारावी रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट में हमारे सोसाइटी को इन लोग रिडेवलप करके देंगे तो हम लोग इनको सपोर्ट करेंगे और हमारे मांग इन लोग अगर जो भी हमारे डिमांड है इन लोग पूरे ही करेंगे तो हम उस पर ज़रूर हम उनके प्रोजेक्ट पे हम सपोर्ट करेंगे और हम उसके लिए साथ भी देंगे या मागणीचा राज्य सरकार आणि डीआरपी नेमका कसा विचार करणार हे चित्र आगामी काळातच निश्चित होईल हा विषय आवडला असल्यास अधिकाधिक धारावीकरांपर्यंत नक्की पोहोचवा धन्यवाद